नमस्कार। आज मैं भुनी हुई मूंगफली की चटनी बनाने जा रही हूँ। ये भुनी हुई मूंगफली के जो दाने होते हैं इनसे, ये जो मूंगफली हैं इनके अंदर का दाना मैं निकाल लूँगी और फिर जो है ये देखिए इसका दाना निकलता है इस तरह से। मैं इसको छिलके को हटाऊँगी नहीं, क्योंकि यही खांसी की दवा होती है। इसको जो एकदम बहुत ही सौंधी सौंधी बड़ी क्रीमी लगती है चटनी इसकी, तो मैं इसको मिक्सी में डालती हूँ। इसकी चटनी बहुत ही खाने में अच्छी लगती है और जाड़ों में तो ज़रूर खाइए इसे बना के। किसी भी चीज़ के साथ में खाएं, रोटी, पराठा, पूड़ी, दाल चावल, यम्मी लगती है। बस इस तरह महीन पीस लें इसे। एक पैन में हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। अपने मसाले थोड़े से भुन जाएं हल्का सा। अब मैं इसमें डालती हूँ छोटा सा तेज पत्ता, थोड़े से दाने मेथी के डालते हैं। गरम होती है, सर्दी जुकाम सब भगाएगी, ठंडा दही नुकसान नहीं करता है। जीरा डाल देते हैं थोड़ा सा, 1/2 टेबल स्पून। और ये कुछ 5-6 काली मिर्च हैं, 2 लौंग हैं, मिर्च, थोड़ा सा इलायची, काली इलायची के दाने हैं और ये जावित्री। ये सभी चीज़ें इसमें डाल देते हैं। आप चाहें तो इसका पाउडर बना के डाल सकते हैं। ज़रा सा चटक जाए सब चीज़ें। अब इसमें डाल देते हैं हींग, जो प्लेट में मैंने निकाली थी, और थोड़ा सा ये जायफल पाउडर, नटमेग पाउडर, इसको डालते हैं। अब मैं गैस हल्की कर देती हूँ, बिल्कुल बल्कि बंद कर देती हूँ इसमें। आप चाहें तो हल्दी भी डाल सकते हैं, मैंने गैस ऑफ कर दिया। अब जो मैंने मूंगफली का पेस्ट बनाया था, भुनी मूंगफली का, इसको डाल देते हैं। अब इसको चलाते रहेंगे इस तरह से। दही हमेशा मीठा होना चाहिए, और अगर आपका खट्टा दही है तो आप दूध मिला सकते हैं, बच्चों के लिए थोड़ी चीनी मिला सकते हैं। टेस्ट अनुसार से मैं थोड़ा नमक डाल देती हूँ। मैं इस जार में थोड़ा सा दूध डाल देती हूँ और इसको हिला के सब इसमें डाल देंगे। इसको आँच से बिल्कुल हटा लेते हैं। जो मैंने इसको डाला था इसमें डाल देंगे, सब धो के मिक्स कर देंगे और बस इसको ढक के रख दें। चटनी बिल्कुल रेडी हो गई है। अब आप इसे ज्वार के रोटी, पराठे, चीले किसी से भी खाएं, बहुत ही यम्मी लगती है खाने में। बहुत ही स्वादिष्ट बनी है, एकदम मस्त। बच्चे भी चाट के खा जाएं। भुने हुए मूंगफली के दानों की चटनी तैयार है। खाइए और बताइए मुझे, सब्सक्राइब कीजिए कैसी लगी। मैं बाजरे के चीलों के साथ खाने जा रही हूँ, आप भी बनाइए और खाइए।